हेलो फ्रेंड्स, हिमांचल ज्ञान भंडार में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हाई कोर्ट में जो अपकमिंग एग्ज़ाम हैं, जैसे कि क्लर्क का मेन एग्ज़ाम होगा, टाइपिंग टेस्ट होगा, प्रोसेस सर्वर का होगा, स्टेनोग्राफर का होगा, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का होगा, तो उसका शेड्यूल जारी किया है आज हाई कोर्ट द्वारा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए अब देखते हैं। जो आपका क्लर्क है उसका मेन एग्ज़ामिनेशन होगी 7 अप्रैल 2023 को, यानी कि नेक्स्ट मंथ 7 अप्रैल को होगी। ये जो मेन एग्ज़ाम है इसका वेन्यू है हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी समर हिल में। ये एग्ज़ाम होगा आपका मॉर्निंग सेशन में 10 बजे से लेकर 12 बजे तक। इसका टाइपिंग टेस्ट भी होगा, इंग्लिश में भी होगा और हिंदी में भी होगा। इसके लिए 2 डेट रखी गई है, एक 14 अप्रैल को और एक 15 अप्रैल को। 3 बजे के बाद 3 PM ऑन बोर्ड होगा, इवनिंग सेशन में होगा। इसके लिए जो वेन्यू है वो है डिजिटल विज़न ऑनलाइन प्राइवेट लिमिटेड इंस्टीट्यूट, जो है नियर शिव मंदिर, पंथघाटी, शिमला में। तो यहाँ पर आपका टाइपिंग टेस्ट होगा 14 एंड 15 अप्रैल को। प्रोसेस सर्वर का जो मेन एग्ज़ामिनेशन है, ये एग्ज़ामिनेशन 7 अप्रैल को होगी, इवनिंग सेशन में होगा 2 से 3 बजे के बीच में। इसका वेन्यू भी हिमाचल प्रदेश यूनिवर्सिटी समर हिल पर ही ये आपका मेन एग्ज़ामिनेशन होगी। जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की बात की जाए तो इसका स्क्रीनिंग टेस्ट होगा 8 अप्रैल को 10 बजे से लेकर 12 बजे तक मॉर्निंग सेशन में ये आपका एग्ज़ाम होगा। प्रोटोकॉल ऑफिसर, इसके लिए जो स्क्रीनिंग टेस्ट है इसकी डेट रखी गई है 8 अप्रैल को इवनिंग सेशन में। इसका जो वेन्यू होगा दोनों का ही, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट भी और प्रोटोकॉल ऑफिसर भी, जुडिशल कोर्ट कॉम्प्लेक्स, चक्कर, शिमला 5। नेक्स्ट है आपका स्टेनोग्राफर ग्रेड 3 की ये पोस्ट है। इसके लिए आपका स्टेनोग्राफी एंड टाइपिंग टेस्ट होगा इंग्लिश और हिंदी दोनों में ही। ये आपकी मॉर्निंग में होगा 14 एंड 15 अप्रैल को 10 बजे के बाद। तो इसके लिए जो आपका जैसे कि क्लर्क का होगा टाइपिंग टेस्ट होगा इंग्लिश और हिंदी में, उसके लिए जो वेन्यू है वही वेन्यू यहाँ पर रहेगा। इसका मॉर्निंग में होगा और क्लर्क वालों का इवनिंग में होगा। तो ये आपके शेड्यूल था जो कि हाई कोर्ट द्वारा आज जारी किया गया था।